अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब देखने वाले। वेलकम टू मारियाज़ किचन। सबको मारिया के किचन में बहुत बहुत खुश आमदीद। सब अपने घरों में खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। तो चलें देखते हैं आज हम क्या बना रहे हैं। तो आज मैं बना रही हूँ सर्दियों की एक बहुत स्पेशल ड्रिंक। ये आबे हयात तो नहीं लेकिन उससे कम भी नहीं है, तो इसको ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए हल्दी पाउडर। मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर का। आपने बिल्कुल प्योर हल्दी पाउडर लेना है। और साथ के साथ मैंने इसमें लिया है दालचीनी। दालचीनी के 2 टुकड़े लिए हैं मैंने, एक बड़ा है 1 इंच का और एक छोटा सा है। और 4 से 5 मैंने ली है हरी इलायचियाँ। चीनी ली है मैंने 3 टेबल स्पून। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी यूज़ कर सकते हैं। खसखस है मेरे पास, यानी कि पॉपी सीड्स। इनको मैंने धो के बहुत अच्छे तरीके से ओवरनाइट इसको भिगो दिया था। इसमें बहुत डस्ट होती है तो ध्यान से इसको धोइएगा। आलमंड्स है मेरे पास 15 to 20 और मिल्क है मेरे पास ऑलपर्स का फुल फैट मिल्क लीजिएगा आप बेशक। आप चाहें तो जो है खुला दूध जो घर में आता है गाय का, वो ले लीजिएगा। अब हम सब चीज़ों को बना लेंगे पेस्ट, पॉपी सीड्स और बादाम को, और फिर आपको दिखाते हैं। तो सारी सर्दी, बुखार, ज़ुकाम और बॉडी पेन इससे ख़त्म हो जाएगा। इसलिए बहुत बेस्ट ड्रिंक है सर्दियों को लेके। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। तो मिल्क मैंने निकाल लिया है पॉट में। मैंने दूध को गर्म कर लेना है इतना कि इसको एक बॉयल आ जाए, और फिर इसमें डालेंगे हम अपनी सारी चीज़ें। मैंने खसखस और जो बादाम थे उनको मैंने पेस्ट बना लिया ब्लेंडर में डाल के। आप उसको चाहें तो आप लोग उसको पीस भी सकते हैं कूंडी या किसी ऐसी चीज़ में। तो मैंने ब्लेंडर में डाल के पेस्ट बना दिया है। इलायचियों के मैंने दाने निकाल के इसमें डाल दिए हैं। एक मैंने टुकड़ा दालचीनी का डाला है, और अब मैं इनको एक जोश आने तक पका लूँगी अच्छा सा, ताकि बहुत अच्छा सा हमारा ड्रिंक बन सके। इसको ज़रूर पिएँ सर्दियों की रातों में। जितना भी जो है पूरे डे की हमारी थकावट होती है और पूरे डे की ठंडक हमारी बॉडी में गई होती है, क्योंकि नॉर्मली ज़्यादातर लोग जो हैं वो आउटडोर काम करने वाले लोग हैं, घरों से निकलने वाले, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा है। तो चीनी डाल दी है मैंने इसके अंदर। 3 टेबल स्पून मैंने शुगर डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। कुछ लोग कम मीठा पसंद करते हैं, कुछ लोग ज़्यादा करते हैं। और जिन लोगों को इशू है शुगर का, जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, अब उनके लिए अगर हम इस चीज़ को देखें तो उनको अगर हमने इस चीज़ को पिलाना है तो हमने उसमें शुगर नहीं डालनी। आप उनको विदाउट शुगर बना के दें, क्योंकि इसके अंदर आलमंड्स की स्वीटनेस ऑलरेडी है। आलमंड के मीठे से ही उनको उतनी जो है मिठास रिक्वायर्ड, जितनी उनकी बॉडी को रिक्वायर्ड है मीठा, वो उनको आलमंड से मिल जाएगा। और अगर ज़्यादा ज़रूरत है तो आप लोग उसमें कैंडल वगैरह यूज़ कर सकते हैं, शहद यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप उसमें चीनी को स्किप कीजिएगा। तो मैंने सारा मिक्सचर डाल दिया है खसखस और बादाम का। अब मैं इसको पकाऊंगी 10 मिनट के लिए। दूध हमारा पक रहा है, बहुत अच्छा सा इसमें जोश आ रहा है। इसको पकाते जाना है और चलाते जाना है, क्योंकि खसखस इसके अंदर बिल्कुल पेस्ट हुई हुई है, तो ये बिल्कुल जलना ना शुरू हो जाए। और अब मैंने इसके अंदर डाली है हल्दी। हल्दी भी आप लोग जो है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा हल्दी पसंद होती है। इसकी जो खुशबू है, फ्रेगरेंस है इसकी, वो अच्छी लगती है। तो मुझे बहुत पसंद है, मैंने ज़्यादा डाली है। आप लोग ट्राई कर लीजिएगा। अगर आपको कम हल्दी अच्छी लगती है तो थोड़ी कम डाल लीजिएगा, लेकिन इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। और कोशिश करें कि आपको हल्दी जो सी है वो प्योर मिले। तो प्योर हल्दी लीजिएगा, बिल्कुल भी जो सा है बाज़ार की डिब्बों वाली हल्दी यूज़ मत कीजिएगा। तो ड्रिंक हमारा बन के तैयार है। इसको बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपको पीने में ये कितना फ़ायदा मिला इससे, और आपको ये कैसा लगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। If you like my video, then please share it with friends and family. Subscribe my channel and leave a comment. Thank you so much.